اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، پروگرام کرنے واچ میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اور ہمیشہ کی طرح اسی دعا کے ساتھ پروگرام کا آغاز کرتے ہیں کہ پروردگار ہمیں سچ کہنے اور سچ سننے کی توفیق عطا فرما۔ آج بھی جرم کی بہت سی کہانیاں اور مجرموں کے انجام لے کر حاضر ہوئے ہیں۔ جو آج کا رن ڈاؤن ہے اس کے اندر سانحہ پی آئی سی کے ملزمان کی بات ہے۔ کون لوگ اس سانحے کے ذمہ دار ہیں، ملزمان کون ہیں، اب تک کیا کارروائی ہوئی، کن چار افراد کے حوالے سے یہ اطلاعات حکومت نے دی کہ وہ چار افراد اس سانحے کی وجہ سے جان بحق ہو گئے، ان کے لواحقین کو کیا انصاف مل سکا یا نہیں مل سکا۔ پھر بات کریں گے بجلی کی تقسیم کار کمپنیوں کے، ایک جانب بجلی کے نرخ بڑھائے جا رہے ہیں، دوسری جانب پاکستان کے عوام کو 5 ارب روپے سے زائد کا چونا ان تقسیم کار کمپنیوں نے لگا دیا۔ اس کے علاوہ پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن، پاکستان کی پہچان جو پاکستان کی ایئر لائنز تھی، اس کی زبوں حالی کا ذمہ دار کون ہے، معاملہ سپریم کورٹ کے اندر چل رہا ہے۔ اور سندھ کے آئی جی کی بھی بات کریں گے کہ سندھ کے آئی جی کے حوالے سے کیا معاملات چل رہے ہیں، معاملہ سیاسی ہے، آئینی ہے، اور پھر پچھلے ایک سال کے آڈٹ کا بھی تو حکم دے دیا گیا ہے۔ ان تمام تر ایشوز کے اوپر بات کریں گے۔ آغاز کرنا ہے پروگرام کا، اور اس سے پہلے اپنے پینلسٹ کا آپ کے ساتھ تعارف کروانا چاہوں گا۔ فاطمہ رضوی آج ہمارے ساتھ پروگرام کے اندر شامل ہیں، ماہر قانون ہیں، قانون کی استاد ہیں، اپنے شعبے سے متعلق اپنی آرا کا اظہار کرتی رہیں گی۔ بات کریں گے سانحہ پی آئی سی کی، پی آئی سی جس سے متعلق حکومت کا یہ دعویٰ تھا، حکومت کا یہ الزام تھا کہ وکلا گردی کی وجہ سے اس سانحے میں چار افراد جو ہے وہ لقمہ اجل بن گئے۔ اب پولیس نے اس حوالے سے انکوائری کی تھی اور پولیس کے کچھ افسران کو بھی اس حوالے سے ذمہ دار ٹھہرایا گیا۔ پولیس کے افسران کس طرح ذمہ دار ٹھہرے، ہمارے ساتھ ہمارے رپورٹر عمران شمسی موجود ہیں، ان سے تفصیل جان لیتے ہیں۔ جی عمران شمسی۔ جی بالکل، ایسا سانحہ پی آئی سی میں دو افسران کو جو ہے قصوروار تو قرار دے دیا گیا، جس میں ایس ایس پی آپریشن نوید اور ایس ایس پی سیول این دوس محمد۔ آپ کو یہ بتائیں کہ سانحہ ماڈل ٹاؤن کے اندر یہ ان کو اس بیس پہ قرار دیا گیا کہ ایس ایس پی ہیڈ کوارٹر نے کوئی ایس ایس پی آپریشن نے کوئی ڈیسیژن نہیں لیا، موقع کے اوپر کوئی فیصلہ نہیں کیا، جبکہ ڈی آئی جی آپریشن لاہور جو ہے 2 گھنٹے بعد وہاں پہ پہنچے، سی سی پی لاہور 1.5 گھنٹے بعد جو ہے ریس کورس پارک کی سائڈ پہ کھڑے ہو کے وائرلیس پہ کام کرتے رہے، مگر انہوں نے کسی بھی قسم کا جو ہے کوئی بھی ایسا فیصلہ نہیں کیا۔ اور اس وقت ایس ایس پی آپریشن کو بھیجا گیا، ایس ایس پی آپریشن نے وکلا کے ساتھ جو ہے جا کے وہاں پہ جو ہے مذاکرات بھی کیے، جس کے بعد ڈی آئی جی لاہور کو بتایا بھی، مگر اس کے بعد بھی ڈی آئی جی لاہور نے کوئی ایسے احکامات جاری نہیں کیے۔ واٹر کینن بھی موجود تھا، تمام نفری بھی وہاں موجود تھی، مگر ڈی آئی جی آپریشن اور سی سی پی لاہور کی جانب سے کوئی بھی ایسا حکم نہیں جاری کیا گیا جس کے اوپر عمل درآمد کی جاتی۔ اور انکوائری رپورٹ کے اندر بھی یہ لکھا گیا کہ یہ دو افسران نے جو اپنے اختیارات کو نہیں جو ہے سامنے لے کے آئے، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کو دونوں کو جو ہے بلی کا بکرا بنا دیا گیا۔ اور آپ کو یہ بتائیں کہ دو جو آر افسران ہیں ڈی آئی جی آپریشن اور سی سی پی لاہور، ان کو صرف کلین چٹ دے کے فارغ کر دیا گیا۔ جی عمران شمسی، آپ ایک طویل عرصہ سے کرائم کی رپورٹنگ کرتے ہیں، آپ کیا ایویلیویٹ کرتے ہیں، یہ کس کی ذمہ داری تھی؟ سی سی پی او لاہور کی ذمہ داری تھی، جن لوگوں کو آپ کہہ رہے ہیں کہ بیل آؤٹ کر دیا گیا سارے معاملات میں، ان کی کس حد تک ریسپانسبلٹی تھی؟ رائے صاحب، سب سے پہلے تو آپ کو یہ بتائیں کہ 8 تھانوں کی حدود سے گزر کے جب وکلا پی آئی سی شادمان چوک سی سائڈ سے آتے ہیں، وہ 8 تھانوں کی حدود ہے جہاں سے وہ گزر کے آتے ہیں۔ یعنی ہم اس کا اندازہ اس بات سے کریں کہ سیشن کورٹ سے یہ جلوس شروع ہوتا ہے اور پی آئی سی پہنچتا ہے، اس دوران 8 تھانوں کی حدود لگتی ہیں۔ جی بالکل، ایسا 8 تھانوں کی حدود لگتی ہے، اور اس کے ساتھ 37,000 کی نفری جو ہے وہ صرف اور صرف جو ہے وہ 400 سے 500 وکلا کو نہیں روک سکی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بتائیں کہ نہ انہوں نے وہاں پہ کسی بھی قسم کا ایس ایس پی اور جو ایس پی تھے وہاں پہ 6 SP موجود تھے، جو کہ ڈویژنل ایس پی بھی بلا لیے گئے تھے وہاں پہ، اور جب تک سی سی پی لاہور کا آرڈر نہ آتا اس وقت تک کوئی افسر ایسا کام کر ہی نہیں سکتا تھا، سارا نزلہ جو ہے۔ تو عمران شمسی، جن لوگوں کو ذمہ دار ٹھہرایا گیا ہے ان کے اوپر کیا مدعا ڈالا گیا ہے، یہ پرائمری ریسپانسبلٹی کس کی تھی؟ ظاہر ہے سی سی پی او لاہور اس حوالے سے ایک ذمہ دار عہدے کے اوپر ہیں، فائنل ڈیسیژن انہوں نے لینا تھا، اور وکیلوں کے ساتھ میرے خیال ہے معاملات کو پولیس ہاتھ ڈالتے ہوئے ڈرتی ہے، اس لیے کسی ہائی اپ کو اس حوالے سے ہاتھ ڈالنا تھا۔ تو جن افراد کو ذمہ دار ٹھہرایا گیا، آپ کی نظر میں ان کا قصور کتنا ہے، اور جن لوگوں کو بیل آؤٹ کیا گیا ہے ان کی ریسپانسبلٹی کتنی ہے؟ یہ میں آپ کے ایکسپیرینس کی بنیاد کے اوپر آپ سے جاننا چاہ رہا ہوں۔ وہ افسران ہیں
ये दो अफसरान सिर्फ अपने अल अफसरान के हुक्म की तमील कर सकते थे, ये खुद कोई डिसीजन नहीं ले सकते थे मौके के ऊपर। और जहां पर सीसी पे लाहौर 1.5 घंटे बाद और डीआईजी ऑपरेशन लाहौर 2 घंटे बाद वहां पे पहुंचे, जब तमाम चीजें खत्म हो चुकी होती हैं, इनको ये तो पता चल जाता कि इस जगह पे यहाँ कुछ होने लगा, मगर ये नहीं पता चला कि वकला जो है 8 थानों के दूर से गुजर के यहाँ पे आए हैं, हवाई फायरिंग भी हुई, सब कुछ हुआ, मगर पुलिस की जानिब से कोई ऑर्डर जारी नहीं किया गया। जब आखिरी स्टेज थी, जब इनके इन्होंने एयर ऑफ एंटी राइट फोर्स को इजाजत दे दी कि वहां पे जो है ना इनको गिरफ्तार करके गाड़ियों में डाल दिया जाए, इससे पहले इन्होंने किसी भी किस्म का, इन्होंने जो इंक्वायरी कमेटी बिठाई, इंक्वायरी कमेटी के अंदर ये इनके ऊपर एलिगेशन लगाए गए दो अफसरान के ऊपर कि इन्होंने जानबूझ का जो है जिम्मेदारी, इनको जिम्मेदार बनाया गया, इन्होंने जानबूझ का जो अहकाम जारी नहीं किए। एसएसपी, अच्छा इमरान शमसी, जो एसओपीज है एसएसपी की या एसपी ऑपरेशंस की जिम्मेदारी क्या होती है, क्या ये उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज के अंदर नहीं आता था कि पुलिस वालों को, पुलिस वाले उनको रोकते, एसएसपी ऑपरेशंस जो है वो अहकाम जारी करते कि वकला को इस लिमिट से आगे हमें नहीं जाने देना चाहिए, क्या हर चीज के लिए हम हेड ऑफ द डिपार्टमेंट को या डोमेन हेड की अहकाम का इंतजार करेंगे? राय साहब, यहाँ पे अगर पुलिस मुकाबला भी होता तो वो डीआईजी और आईजी के हुक्म के बगैर नहीं होता, और ये एसएसपी ऊपर। अरे इमरान शमसी, आप क्या बात कर रहे हैं, पुलिस मुकाबला तो अचानक होता है, सडन होता है, आप मुबैना पुलिस मुकाबलों की बात कर रहे होंगे जो पुलिस मुकाबले बताए जाते हैं। जी राय साहब, डीआईजी ऑपरेशन मौजूद ना हो तो फिर एसएसपी ऑपरेशन की जिम्मेदारी बनती है कि वो तमाम अहकाम जारी कर सके। यहाँ पे सीसी पे लाहौर, डीआईजी ऑपरेशन, सीसी पे लाहौर जो है वो यहाँ पे मौजूद भी होते हैं, मगर इस वाक्य के ऊपर फिर भी वो एसएसपी ऑपरेशन या डीआईजी ऑपरेशन। चलिए इमरान शमसी, तस्वीर का एक रुख तो ये हो गया, दूसरा रुख ये है कि वो वकला साहिबान जिनका फ्रांसिक किया गया, जिनका फोटोग्राफिक टेस्ट किए गए, उनके हवाले से क्या इतलात हैं, कितनों को कल्प्रिट करार दिया गया, कितनों को गिरफ्तार किया गया, कितनों के चालान पेश कर दिए गए, इस हादसाने को भी आज महीने कई गुजर चुके हैं। राय साहब, सबसे बात है कि अभी तक इन्होंने किसी भी किस्म का जो है फाइनल डिसीजन ही नहीं, एफआईआर का जो मुकदमा है उसकी जिमनी ही अभी फाइनल नहीं कर सके। अभी तक ये पॉलीग्राफिक टेस्ट, उसके बाद ये दूसरे टेस्ट, उसके ऊपर ही ये इनका दायरा कार है, फ्रांसी की रिपोर्ट अभी तक शायद कर ही नहीं सके ये, जिसके बाद अभी तक कुछ ऐसे वकला भी मौजूद हैं जो कि जमानतों के बाद अभी तक उनकी बिलें जो है कैंसिल भी नहीं करवा सके। ये लोग सिर्फ ये इस चीज पे है कि जब दहशतगर्दी कोर्ट पे ये लोग वकला पेश होते हैं तो ये नफरी ऐसे लगा देते हैं, ये सिर्फ टेरर अपना क्रिएट करते हैं और किसी भी किस्म का कोई एक्शन नहीं कर रहे। और उसके बाद ये पीआईए जो रिपोर्ट जारी की है, रिपोर्ट जारी करने के बाद इन्होंने आला अफसरान जो कि लाहौर के अंदर ये क्राइम वॉच की टीम, हम हमेशा जो है यहाँ पे बात करते हैं कि क्राइम जो है इस वक्त 35% क्राइम लाहौर के ऊपर बढ़ चुका है, इनकी कोई भी फोर्स ऐसी नहीं है कि जो क्राइम ना रोक सके, मगर ये इस वक्त कोई ऐसी टीम, इनका लाइफ जोन ऐसा नहीं है कि इसको मैनेज कर सके। और सानिया, इमरान शमसी, एक और चीज आपसे जानना चाहूंगा, वो ये थी कि जिस वाकये की वजह से ये तमाम तर मामला हुआ, डॉक्टर्स की जानिब से हेट स्पीच की बात की गई और फिर कुछ वकला को पीआईसी के अंदर, पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी के अंदर फेंटी भी लगाई गई, उनकी भी दरखास्त गई थी, उस दरखास्त का क्या बना? राय साहब, अभी तक इन्होंने उस दरखास्त के ऊपर कोई अमल दरामद नहीं किया। उसके बाद ये इन्होंने कुछ ऐसे अफसरान है जिनको ये कहा गया कि इनके आपस में जो है इनकी सुलह सफाई करवा के इनको खत्म करवाया जाए, एप्लीकेशन को भी वहां पे वाइंड अप करके रखा हुआ, उस पर कोई भी एक्शन नहीं अभी तक किया गया जो अंदर। चलिए आखिरी सवाल का जवाब भी दे दीजिए कि वकला और डॉक्टर साहिबान के दरमियान सुलह की बात चल रही थी, वो मामला कहां तक पहुंचा, सुलह हो गई, पाइपलाइन में है या हो गई है और छुपाई जा रही है, मामला क्या है, आपके पास इनसाइडर इसका क्या है? जो क्राइम वॉच की टीम का ये अंदरूनी है कि इनकी सुलह हो चुकी है, उनके तमाम मामला जो है वो अपने सही हो चुके हैं, इनकी सब चीजें मैनेज हो चुकी है, मुफम्मत के साथ इनका सब मामला जो क्लियर हो चुके हैं। बहुत बहुत शुक्रिया इमरान शमसी आपका, उम्मीद है नाजरीन के आपको सूरत हाल सारा केस समझ आ चुका होगा। ये मामला स्टार्ट उस वक्त होता है जब दो वकला साहिबान पीआईसी के अंदर अपने किसी लवाहकीन का इलाज करवाने के लिए जाते हैं और वहां पर डॉक्टरों के साथ इनकी झड़प होती है, डॉक्टर्स इनके साथ इंतहाई नाजेबा, गैर शुस्ता, गैर इखलाक
اخلاقی اور غیر قانونی سلوک کرتے ہیں ان لوگوں کو تشدد کا نشانہ بنایا جاتا ہے۔ اس کے بعد وکلا صاحبان درخواست دیتے ہیں کہ مقدمہ درج کیا جائے، مقدمہ درج نہیں کیا جاتا۔ اس کے بعد ایک اور ڈاکٹر صاحبان کی جانب سے ویڈیو منظر عام کے اوپر آتی ہے، اس کے اندر ہیٹ سپیچ کی جاتی ہے، وکلا کا مذاق اڑایا جاتا ہے، جس کے ریئیکشن کے اندر وکلا ایک جلوس کی صورت کے اندر سیشن کورٹ لاہور سے اپنے جلوس کا سٹارٹ لیتے ہیں۔ 8 تھانوں کے حدود سے گزرتے ہوئے یہ لوگ آتے ہیں اور پی آئی سی کے اوپر دھاوا بول دیتے ہیں۔ ڈاکٹرز کا یہ الزام ہے، جبکہ وکلا صاحبان کہتے ہیں کہ ایسی کوئی بات نہیں ہوئی۔ معاملہ ایک سنگینی اختیار کر جاتا ہے، معاملہ عدالتوں کے اندر جاتا ہے، معاملہ صلح کی جانب بڑھتا ہے، اور اب اطلاعات یہ ہیں کہ شاید وکلا اور ڈاکٹروں کے درمیان صلح ہو چکی ہے، لیکن حکومت کا پوائنٹ آف ویو یہ تھا کہ 4 افراد لقمہ اجل بن چکے ہیں اس سارے سانحے کے اندر، لیکن ان 4 لوگوں کو کیا معاوضہ دے دینے کے ساتھ ان کو انصاف مل جائے گا؟ وہ لوگ جو اپنی جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھے، جن کے بارے میں حکومت کا کہنا یہ ہے کہ ان کے چہروں سے آکسیجن ماسک اتارے گئے، وہ وکلا نے اتارے یا کسی شر پسند نے اتارے، یہ الگ بحث ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ 4 افراد لقمہ اجل بن چکے ہیں، کیا ایسی صورت کے اندر صلح ہو سکتی ہے؟ ہمارے ساتھ اس وقت فاطمہ رضوی موجود ہیں، ماہر قانون ہیں۔ سب سے پہلے تو ان سے جان لیتے ہیں کہ یہ ڈومین کس کی تھی۔ 8 تھانوں کے حدود سے وکلا گزر کے آتے ہیں اور یہ محسوس ہوتا ہے، ہر عقل رکھنے والا آدمی یہ جانتا ہے کہ اگر وکلا صاحبان پی آئی سی پہنچ گئے تو معاملات الجھ جائیں گے، خراب ہو جائیں گے، اور پھر پی آئی سی کی چھت کے اوپر پتھر اور اینٹیں موجود ہوتی ہیں، اور 2, 4, 10 نہیں بلکہ ہزاروں کی تعداد کے اندر اینٹیں اور پتھر موجود ہیں جہاں سے پتھراؤ کیا جاتا ہے۔ آخر یہ سب ہو کیا رہا تھا؟ فاطمہ رضوی، ہو از ریسپانسبل، کس کا یہ ذمہ داری تھی کہ ان کو روکتے؟ کیا اسٹیشن ہاؤس آفیسر کی ذمہ داری تھی، کسی ڈی ایس پی کی ذمہ داری تھی، ایس پی کی ذمہ داری تھی، ایس ایس پی کی ذمہ داری تھی، یا سی سی پی او کی ذمہ داری تھی؟ بلی کا بکرا بنا دیا گیا ہے ایس ایس پی آپریشنز کو۔ دیکھیں رائے صاحب، آپ کو بھی پتہ ہے، مجھے بھی پتہ ہے، یہ دونوں پارٹیز جو ایک ڈاکٹرز ہیں، دوسرے لائرز ہیں، دونوں پڑھے لکھے لوگ ہیں، ہم ان سے یہ چیزیں ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے کہ یہ سب کریں گے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ جب لائرز نے ہیٹ سپیچ، یہ جب ڈاکٹرز نے ہیٹ سپیچ دی ہے، تو آپ نے ان کی سپیچ سنی ہے؟ ایک ان کا جو ڈاکٹر ہے وہ بینچ کے اوپر کھڑا ہوا تھا، بینچ کے اوپر کھڑا ہو کر وہ اپنی تقریر کر رہا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ وہ کیا کر رہے ہیں کہ باقی کے پیشنٹس کو نا وہ لائن بنا کے وہ یوں کر کے چیک اپ کر رہے ہیں۔ آپ اس کی وہ ویڈیو ضرور دیکھیں۔ ڈیفینیٹلی ڈیفینیٹلی دیٹ از ہیٹ سپیچ، لیکن کوسچن یہاں پر یہ ہے کہ اگر وکلا صاحبان یہ کہتے ہیں کہ ہم پر تشدد کیا گیا تو ایف آئی آر درج کی جانی چاہیے تھی، آپ انویسٹیگیشن کریں۔ انویسٹیگیشن کے اندر اگر یہ ثابت ہو جاتا ہے کہ وکیل صاحبان جھوٹ بول رہے ہیں تو آپ ان کے خلاف کاروائی کیجیے، اور اگر ڈاکٹروں کے اوپر تشدد ثابت ہوتا ہے تو آپ ان کے خلاف کاروائی کریں۔ پھر جب آپ ایف آئی آر درج نہیں کرتے تو پھر ہیٹ سپیچ آ جاتی ہے، پھر آپ حوصلہ بڑھاتے ہیں ان لوگوں کا کہ جن لوگوں نے پہلے تشدد کیا ہے، جب وہ ہیٹ سپیچ کرتے ہیں تو پھر جلوس کی صورت کے اندر وکلا پروٹیسٹ کرنے آتے ہیں۔ جب اتنی بڑی تعداد کے اندر لوگ پروٹیسٹ کرنے آئیں گے اور 8 تھانوں کی حدود سے گزر کر آئیں گے تو یہ ہر ذی شعور جانتا ہے کہ وائلنس ہو سکتا ہے، یہاں پر وکلا صاحبان وائلنٹ ہو سکتے ہیں، تو یہ ریسپانسبلٹی فاطمہ کس کی تھی؟ کیا کسی چھوٹے افسر کی ذمہ داری تھی، یا پھر سی سی پی او لاہور کی ذمہ داری تھی، یا جس کو بھلی کا بکرا بنایا گیا اس کی ذمہ داری تھی؟ دیکھیے، سی سی پی او جو لاہور ہے، ظاہری بات ہے ان کے نالج میں یہ چیزیں ہوں گی تو صحیح کہ وہاں پر کیا ہو رہا ہے اور وہاں پہ کیا ہو رہا ہے، اور اگر نہیں تھا دونوں پارٹیز کے بارے میں نالج تو میرے خیال میں پھر ان کو سی سی پی او نہیں ہونا چاہیے۔ ٹھیک ہے، یہ نالج کی بات ہے آپ کی، تو ظاہر بات ہے علاقہ ان کا آتا ہے نا، تو ریسپانسبلٹی بھی ڈومین ڈیفینیٹلی یہ سی سی پی او لاہور کی ہے۔ لیکن فاطمہ، میں آپ سے جو جاننا یہ چاہ رہا ہوں کہ ایک جلوس 8 تھانوں کی حدود سے گزرتا ہے، ان 8 تھانوں کے اندر ان کو وہی روک لینا چاہیے، کیا یہ اس سٹیشن ہاؤس آفیسر کی ریسپانسبلٹی نہیں ہے کہ وہ دیکھے کہ لا اینڈ آرڈر کی صورتحال خراب ہو سکتی ہے، مجھے یہاں پہ ان کو روکنا چاہیے اور مجھے پھر کال کر کے بیک اپ منگوانا چاہیے، نفری منگوانی چاہیے؟ تو پہلا تھانہ ہی کراس نہیں ہونا چاہیے تھا، جب وہ جلوس کی صورت میں نکلے تھے ان کو وہی روک لیا جاتا، وہی ان سے بات چیت کر لی جاتی۔ کہتے دنیا میں ہر چیز کا حل ہے، ٹیبل ٹاک ہر چیز کا حل ہے، مار دھاڑ، دہشت گردی، پتھراؤ، یہ کسی چیز کا حل نہیں ہے، وہیں پر ان کو روک لیتے۔ چلے فرسٹ میں نہیں روک سکتے تھے، آپ دوسرے پہ روک لیتے، تیسرے پہ روک لیتے، آپ بھی تو مزے سے ہاتھ پہ ہاتھ، پولیس بھی تو ہاتھ پہ ہاتھ دھر کے بیٹھی رہی نا، اس سے کچھ بھی نہیں۔ تو پھر ذمہ دار تو یہ تمام سٹیشن ہاؤس آفیسر، ڈی ایس پی، ایس پی، ایس ایس پی آپریشنز اور سی سی پی او لاہور، یہ تمام لوگ ذمہ دار بنتے ہیں۔ ان تمام لوگوں کے اوپر ان 4 قتلوں کی ایف آئی آر درج ہونی چاہیے، اور پھر وہ پولیس آفیسر بھی ذمہ دار ٹھہرایا جانا چاہیے جس نے ایف آئی آر نہیں کاٹی یا کٹنے نہیں دی جن افسران نے، جب
پہلا واقعہ ہوا جب پی آئی سی کے اندر وکلا کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا، اگر اس وقت ایف آئی آر درج ہو جاتی تو یہ چار جانیں نہ جاتی، چار قیمتی جانیں ہیں۔ ذرا سوچئے، ذرا دل پہ ہاتھ رکھ کے سوچئے کہ اگر خدا نہ خواستہ، خدا نہ خواستہ خاک میں بدن یہاں پر کسی پولیس آفیسر کا کوئی لواحق جو ہے اس ہسپتال کے اندر ایڈمٹ ہوتا، کسی سیاست دان کا کوئی پیارا اس ہسپتال کے اندر ایڈمٹ ہوتا، وزیر اعلیٰ پنجاب کا کوئی قریبی پیارا اس ہسپتال کے اندر ایڈمٹ ہوتا، یا پھر وزیر اعظم پاکستان تبدیلی کے نعرے لگانے والے آپ کا کوئی پیارا ان ہسپتالوں کے اندر ایڈمٹ ہوتا اور اس افراتفری، اس ہلا گڑلا کے درمیان اس کی جان چلی جاتی، وہ اللہ کو پیارا ہو جاتا، تو کیا آپ اسی طرح کرتے؟ آپ موقع دیتے صلح کرتے، یا پھر آپ ان ذمہ داروں کا تعین کرتے کہ جن کی وجہ سے ان چار افراد کی جان گئی؟ یقیناً اگر قانون کے تناظر کے اندر دیکھا جائے، اگر صاحب دل ہو کر سوچا جائے، اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کے اندر انسانیت کا ایک چھوٹا سا حصہ بھی موجود ہے، تو میرا خیال ہے کہ وہ تمام لوگ جن کے تھانوں سے یہ لوگ گزرے، جنہوں نے ایف آئی آر پہلے واقعے کی درج نہیں کی، وہ تمام تر لوگ کلپرٹ ہیں، ان کے خلاف ایف آئی آر درج کی جانی چاہیے۔ اور اگر یہ ریاست مدینہ واقعی ریاست مدینہ ہے، تو پھر وزیر اعظم مثال عبرت بنا دیجئے تاکہ دوبارہ کوئی اس قسم کی جرت، اس قسم کا واقعہ کرنے کی اپنی کوشش نہ کر سکے۔ یہاں پر وقت ہوا ایک بریک کا، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو بجلی کی تقسیم کار کمپنیوں کے حوالے سے آپ کو بتائیں گے کہ کس طرح 5 ارب روپے کا چونا ایک سال کے اندر ان کمپنیوں نے پاکستان کے عوام کو لگایا ہے۔ وقت ہوا ایک بریک کا، ہمارے ساتھ ویلکم بیک ناظرین۔ بجلی کی تقسیم کار کمپنیاں کس طرح پاکستان کے عوام کو چونا لگا رہی ہیں، یہ ہم آپ کو بتائیں گے۔ ایک سال کے دوران 40 کروڑ یونٹ تقریباً یہ انہوں نے اپنے افسران کو دیے ہیں جو 19ویں گریڈ میں، 20ویں گریڈ میں لاکھوں روپے تنخواہ لے رہے ہیں، لیکن ان کے خرچے، ان کے نخرے کون اٹھا رہا ہے؟ پاکستان کا غریب آدمی جس کے گھر کے اندر شاید گرمیوں میں ایک پنکھا اور ایک بلب جلتا ہو، لیکن اس کو بھی یہ تمام تر خمیازہ بھگتنا پڑ رہا ہے۔ معاملہ کیا ہے؟ ہمارے ساتھ ہمارے رپورٹر آصف شاہ موجود ہیں، ان سے جان لیتے ہیں۔ جی آصف شاہ، تقسیم کار کمپنیوں کے ملازمین کے لیے مفت بجلی کی جو تفصیلات تھیں وہ اب سامنے آ گئی ہیں، اور بتایا گیا ہے کہ ایک سال میں 1,98,000 ملازمین اور افسران کو مفت بجلی دی گئی ہے۔ یہ وہ ملازمین ہیں جو کہ تقسیم کار کمپنیوں میں کام کرتے ہیں، اور پھر ان کو جو ہے بجلی مفت دی جاتی ہے۔ مفت بجلی کی مالیت جو ہے یہ 5 ارب 26 کروڑ روپے بن رہی ہے، جو دستاویزات میں بنایا گیا، اور بتایا گیا کہ گریڈ 21 اور 22 کے افسر کے لیے ماہانہ 1300 یونٹس مفت بجلی جو ہے وہ فراہم کی جاتی ہے، دستاویزات میں یہ بتایا گیا ہے۔ ملازمین کو 39 کروڑ روپے سے زائد جو ہے مفت یونٹس جو ہیں وہ فراہم کیے گئے ہیں، اور پھر یہ پیسہ جو ہے یہ عوام کی جیب سے نکلتا ہے، ان کو مفت بجلی ملتی ہے، گو کہ ان کو تنخواہیں بھی ملتی ہیں، دیگر مراعات بھی ملتی ہیں، لیکن ایک سال میں 1,98,000 تقریباً 2 لاکھ ملازمین بن جاتے ہیں جو کہ عوام پر بوجھ ہیں، تنخواہ بھی لیتے ہیں، کام بھی کرتے ہیں، پھر بجلی بھی مفت لیتے ہیں۔ جی رائے صاحب، آصف شاہ، یہ تو معاملہ ہو گیا تقسیم کار کمپنیوں کے ملازمین کا۔ آپ پارلیمنٹ کی رپورٹنگ بھی کرتے ہیں، پارلیمان کے اراکین کو بھی سنا ہے کچھ یونٹ جو ہے وہ مفت فراہم کیے جاتے ہیں؟ دیکھیں رائے صاحب، یہ ایک پورا ایک طریقہ کار ہے، وزیر اعظم سے لے کے نیچے تک وزراء کے جو گھر ہوتے ہیں وہ تو سارے کے سارے ہی سرکاری گھر ہوتے ہیں، جو کیونکہ ان کو سرکاری رہائش گاہیں الاٹ ہوتی ہیں، پھر ان کو بھی بجلی مفت ہوتی ہے، ان کا تو بجلی، پانی، گیس تمام جو ہے وہ سرکار کے خزانے سے جاتا ہے کیونکہ وہ خدمت کر رہے ہوتے ہیں عوام کی۔ اسی طرح پھر جو اراکین اسمبلی ہوتے ہیں ان کو بھی پھر ایک پورے کا پورا ان کا پیکج بنتا ہے، ان کو گھر کا کرایہ ملتا ہے، الاؤنس ملتے ہیں، پھر بجلی ہوتی ہے، ٹیلی فون کے بل ہوتے ہیں، تمام چیزیں جو ہیں، وہ کیا موبائل چل رہا ہے لیکن ان کو پھر بھی ٹیلی فون کے بل ملتے ہیں، تمام چیزیں جو ہیں وہ شامل ہیں، اور تمام کا تمام بوجھ جو ہے پھر وہ عوام کو برداشت کرنا پڑتا ہے۔ 2 لاکھ تو ملازم۔ چلیے آصف شاہ، یہ بھی بتا دیجئے ہمیں چلتے چلتے کہ اس وقت کون کون سے اہم سرکاری دفاتر یا گھر ایسے ہیں جو بجلی کے نادہندگان ہیں؟ رائے صاحب، ایک بڑی تعداد میں جو کہ بجلی کا جو بل ہوتے ہیں، کیونکہ یہ سرکار کا سارے محکمے ہوتے ہیں، تو ان کی جو جتنے بھی بل آتے ہیں پھر ان کو جو ہے بکس میں شفٹ کر دیا جاتا ہے، جو سرکاری کتابیں بنی ہوتی ہیں کہ اس محکمے نے چونکہ میرا اتنا دینا تھا تو لہٰذا میں نے ان کا اتنا دینا ہے، تو وہ بکس میں جو ہوتا ہے وہ ٹرانسفر ہوتا رہتا ہے، اور باقی جو عوام ہے ان سے ڈائریکٹ لیا جاتا ہے۔ اگر آپ کا بل جو ہے 15 دن لیٹ ہو جائے گا تو بجلی کاٹ دی جائے گی، پھر اس پر اگر آپ 2 مہینے بعد جمع کراتے ہیں تو پھر آپ کو 10% جرمانہ بھی دینا پڑتا ہے۔ تو عوام جو ہے اس کو اس سے سب کچھ لینا ہے،
क्योंकि असल कसूर जो है वो अवाम का है और अवाम ही ने इसको भुगतना है, क्योंकि टैक्स चोर जो है वो अवाम है जी। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। कसूर आखिर में अवाम का निकलता है, अवाम जो है इन लोगों के नखरे भी उठाती है, चाहे वो ब्यूरोक्रेसी के अंदर हैं, चाहे वो अफसरान हैं या फिर सियासतदान हैं, लेकिन नज़ला भी गरीब अवाम के ऊपर गिरेगा। गरीब अवाम का नाथका बंद किया जाता रहेगा, कभी आटा महंगा, कभी चीनी महंगी, कभी बिजली महंगी और कभी पेट्रोल महंगा। और हालात ये हैं कि सरकारी अदारे नादहिंदा हैं, जबकि बिजली की तकसीम कार कंपनियाँ एक साल के अंदर 5 अरब रुपये से ज़ायद पाकिस्तान के अवाम को चूना लगा चुकी हैं। ये तमाम तर अखराजात यकीनन बिजली की कंपनियां अपनी जेब से अदा नहीं करती, बल्कि पाकिस्तान के गरीब अवाम की जेबों से ये पैसे निकाले जाते हैं। फातिमा रिजवी, कानून हो सकता है कि यही हो कि बिजली की तकसीम कार कंपनियों को हिस्सा दिया जाता हो, उनको कुछ यूनिट दिए जाते हो, लेकिन यह पाकिस्तान के गरीब अवाम के साथ जुल्म, नाइंसाफी और लाकानूनियत नहीं है कि मैं अगर 10 यूनिट इस्तेमाल करता हूं तो कभी लाइन लॉसेस के नाम के ऊपर, कभी एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स के नाम के ऊपर पाकिस्तान के गरीब आवाम से पैसा नहीं छोड़ा जाता है। वो लोग जो 2 वक्त की रोटी खाने से आजिज हैं, उन लोगों के साथ ये सलूक किया जाता है। देखिए जी, इसी को तो सोशल इनजस्टिस कहते हैं ना, इसी वजह से तो हमारा माशरा बुराई की तरफ जा रहा है। एक गरीब आदमी जो है उसका आपने उसको टेक केयर करने की बजाय आप अमीर लोगों को कर रहे हैं। यहाँ पे मुल्क में क्या हो रहा है आजकल, बच्चे सिर्फ कोशिश करते हैं किसी तरह से हमारी गवर्नमेंट की नौकरी हो जाए। क्यों हो जाए? यही वजह है ना कि वो सारी फैसिलिटीज मिल जाएंगी। आप देखें, कोई इंसान भी प्राइवेट सेक्टर में खुश नहीं है। रीजन क्या है? वो कहते हैं गवर्नमेंट की मराद बहुत है। तो जहां सोशल इनजस्टिस इस तरह की एम्प्लॉयमेंट के ये कंडीशंस आप देंगे कि बिजली आप फ्री दे रहे हैं और एक बंदे से कह रहे हैं कि एक वो आप अक्सर सुनते होंगे कि एक आदमी कहता है कि मेरी सिर्फ घर में पंखा चलता है या मेरे घर में एक चीज और चलती है, तो उसके जो है वो बिल जो है वो तकरीबन 10,000 के करीब आ जाता है। तो देखिए, वो तो हमने पे करना है ना, तो कोई कानून का दरवाजा खटखटाया जा सकता है इस हवाले से? ये वो कौम है जो कभी भी कानून का दरवाजा नहीं खटखटाती, खटखटाए भी ना तो इनकी उम्रें निकल जाती हैं। आप मुझे बताएं, अगर बिजली के यूनिट्स महंगे हुए, पिछले दिनों पेट्रोल की कीमतें कितनी बढ़ गई हैं, किसी ने आवाज उठाई है? लेकिन जब आवाज उठाई थी, जब हम अदालत के अंदर गए थे, तो साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार ने कहा था कि यह एडमिनिस्ट्रेटिव मामला है, वही इस सारे मामले को देखेंगे। फिर जस्टिस खोसा के दौर के अंदर भी इस किस्म की पिटिशंस कुछ आई, लेकिन उसको भी इंटरटेन नहीं किया गया। मुझे माजरत के साथ, हमारे जो जजेस हैं वैसे तो वो अच्छे अच्छे जजमेंट्स देते हैं और सारे चीज़ों को देखते हैं और वो बार बार ये बात करते हैं कि हम माशरे की भलाई चाहते हैं। तो ये महंगाई, इन्फ्लेशन, बिजली, ये भी तो महंगाई के अंदर ही आती है। हम तो रिक्वेस्ट ही कर सकते हैं, ठीक है, कि आप इन चीज़ों के ऊपर भी मॉनिटर दें। सीओ मोटर ले सकते हैं आप इसके ऊपर एक्शन ले सकते हैं। ऐसा नहीं है कि जज साहब नहीं ले सकते। जज साहब शो मोटो तो ले सकते हैं, लेकिन जब इस किस्म की कोई रिट पिटिशन भी अदालत के अंदर जाती है तो फिर लोको स्टैंडाई की बात आ जाती है। फिर यह कहा जाता है कि आपका जवाब रिट का नहीं बनता, या फिर यह कहा जाता है कि यह मामला तो एडमिनिस्ट्रेटिव मामला है, अदालतें इस मामला को कैसे देखें? फिर गरीब अवाम का पुरसान हाल कौन है? कौन यह बताएगा कि गरीब अवाम के साथ जुल्म हो रहा है? किस तरह यह बताया जाएगा कि गरीब अवाम की कुव्वत खरीद खत्म हो चुकी है? गरीब अवाम या अपने बच्चों को 2 वक्त की रोटी खिला दें, बल्कि 1 वक्त की रोटी खिला दें, या फिर अपने यूटिलिटी बिल्स भरे? किस तरह यह फैसला होगा, कौन डिसाइड करेगा? तो फिर तय तो यह पाकिस्तान के आवाम ने करना है। पाकिस्तान के आवाम ने यह देखना है कि वो किस शख्स को किस उम्मीदों, किस वादों के ऊपर इकतदार के अंदर लेकर आए थे, और क्या वो उनके वोटों से ही इकतदार के अंदर आया था, या फिर कोई और दरवाजा खुला था जिसकी बिना के ऊपर यह तमाम तर फैसले हुए। लेकिन मामला यह आवाम की कोर्ट के अंदर ही है, आवाम को ही देखना है और उनको अपने ऐसे नुमाइंदे मुंतखब करने हैं जो उनके मसाइल को जानते हों, जो उनके बीच में से हों, ना कि पैरा ट्रूपर्स हों, ना कि इस किस्म के लोग हों जिनको उनके मसाइल का अदराक नहीं, जो ये कहते हों कि 1,000 यूनिट बिजली कोई मायने नहीं रखती, कोई मामला ही नहीं है, कोई मसला ही नहीं है, और एक गरीब आदमी जिसके लिए 100 यूनिट बिजली का बिल भरना भी अजाब के बराबर हुआ जाता है। अगली कहानी की तरफ आपको लिए चलें। अगली कहानी है सुप्रीम कोर्ट की और मामला है पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन का। बाकमाल लोग, लाजवाब सर्विस, जिसका लोगो था, जिसका मोटो था, लेकिन आज दगरगूं हालात के अंदर है। सुप्रीम कोर्ट ने PIA के CEO अरशद महमूद को ओहदे पर बहाल करने की इस्तदा मुस्तरद कर दी है। कौमी एयरलाइन चलाने का इख्तियार बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को सौंप दिया है। सुप्रीम कोर्ट में PIA के CEO महमूद अरशद
को काम से रोकने से मुतल्लिक केस की समाअत चीफ जस्टिस की सरबराही में तीन रुकनी बेंच ने की। सिंध हाई कोर्ट से मुकदमा की तफसीलात तलब कर ली और सीईओ को पीआईए का मुकदमा निजकारी केस के साथ मुंसलिक कर दिया है। दरखास्त गुजार का मौकफ था कि पीआईए को चलाने के लिए एविएशन का तजर्बा होना चाहिए। अदालत आलिया ने एयर कमोडोर को ठेका देने पर भी तश्वीश का इजहार। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि पीआईए को खानदानी कंपनी बना दिया गया है, बेहतर है फजाई कंपनी एयरफोर्स के हवाले कर दे। एयरलाइन में सफर करके हाल तो देखें कि यह अदारा किसी की जागीर नहीं है, कौम का असासा है। सीईओ को आरजी इंतजाम के तहत लाया गया था। अटॉर्नी जनरल ने कहा कि अरशद महमूद को तरीकाकार के मुताबिक कंफर्म कर दिया गया था। चीफ जस्टिस ने कहा कि पीआईए के चेयरमैन को कानून के मुताबिक आना चाहिए, मालूम नहीं कोई एयर मार्शल पीआईए को कैसे चलाएगा, बेहतर है एयर मार्शल बैकअप कर लें। हुकूमत तरीकाकार के मुताबिक नया पीआईए का सरबराह तैनात करे। जस्टिस सज्जाद अली शाह ने रिमार्क्स दिए कि जब से ये आए हैं 100% किराया बढ़ा दिया गया है। अटॉर्नी जनरल ने कहा कि सीईओ की तकर्री के लिए इश्तेहार दिया गया था। इस पर फाजिल जज ने कहा कि देखना होगा कि इश्तेहार को कोई खास डिजाइन देकर जारी तो नहीं किया गया, पुराने इश्तेहार का भी जायजा लेंगे। अदालत ने अरशद महमूद को काम पर बहाल करने की इस्तदा मुस्तरद कर दी, जबकि पीआईए के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को काम करने की इजाजत दे दी है। केस की समाअत 2 हफ्तों के लिए मुलतवी कर दी गई है। फातिमा रिजवी, आप क्या कहती हैं कि अगर कोई बायलॉज मौजूद हैं, उन बायलॉज के मुताबिक किसी अफसर की तैनाती की जाती है तो हुकूमत या अदालत उस हवाले से एतराज कैसे उठा सकती है, क्योंकि यह एक सेमी गवर्नमेंट खुद मुख्तार इदारा है। वही बात आ जाती है कि सुप्रीम कोर्ट के पास जाहिर बात है कि तमाम रूल्स एंड रेगुलेशंस को मॉनिटर करने की एक आप कह लें कि रिस्पॉन्सिबिलिटी कह लें या पावर तो होती है कि वो देख सकती है। उसी जमन में उन्होंने ये बात कही होगी। देखना ये चाहिए कि ये जो साहब है जिनकी तकरीरी का इशू चल रहा है कि इनकी क्या क्वालिफिकेशन है, क्या ये मैरिट के ऊपर आते भी हैं या नहीं। बात सिर्फ इतनी है कि अगर मैरिट पर फैसले हों तो सारी एयरलाइन सारे इदारे सब कुछ ठीक हो जाए। पाकिस्तान में सिर्फ एक मसला है कि मैरिट के ऊपर काम नहीं होता। अभी आपने जैसे कि कहा कि ये एक सुप्रीम कोर्ट का इख्तियार है, उसकी डोमेन है कि वो किसी भी फैसले को, किसी भी कानून को जो है वो उसका जायजा ले सकती है। तो फिर गरीब आवाम की बात जब आती है, जब गरीब आवाम ये कहती है कि हमसे टैक्स ज्यादा वसूल किया जाता है, हमें सर्विसेज उस तरह नहीं प्रोवाइड की जाती, हमारे ऊपर पेट्रोलियम प्राइसेस बढ़ा दी जाती हैं, आटे की कीमतें बढ़ा दी जाती हैं, बिजली के नर्ख बढ़ा दिए जाते हैं, तो ये मामला देखने के लिए कोई मौजूद नहीं है। गरीब आदमी का पुरसाने हाल कोई नहीं है, कोई नहीं पूछेगा कि तुम 2 वक्त की रोटी कैसे खाते हो, किस तरह तुम 10-10, 12-12 घंटे काम करते हो, अपने बच्चों के लिए मेहनत करते हो और जो कमाते हो लाकर टैक्सेस की सूरत के अंदर, यूटिलिटी बिल्स की सूरत के अंदर हुकूमत को दे देते हो, अपने बच्चों का गुजारा कैसे करते हो। क्या इस मामले को देखने के लिए कोई अदारा मौजूद नहीं? देखिए जी, जिनको आप वोट देते हैं ना, आप उनसे भी थोड़ा इन्वेस्टिगेशन करें कि जनाब ये आप जो हमारे साथ कर रहे हैं वोट लेने के बाद, इसका क्या, ये क्या कर रहे हैं आप। और दूसरा, अदालतों के भी दरवाजे खटखटाएं। देखिए जी, दो ही फेवरेट आपके जो है ना डोमेन, आपके कह लें इंस्टीट्यूशन है, एक कोर्ट है, दूसरा आपके पॉलिटिकल, ये आपकी पार्लियामेंट है, दोनों आप ही लोग चूज करते हैं। हाँ ठीक है, मैं मानती हूँ कि जो अदालत में लोग बैठे हैं या जो जज साहब हैं वो तो किसी मैरिट के ऊपर आते हैं, लेकिन ये पॉलिटिकल लोगों को तो आप खुद चूज करते हैं ना, आपने खुद चूज किया इन लोगों को और देखे वो आपके साथ क्या कर रहे हैं। ये इसीलिए कहते हैं कि वोट का आपको सही इस्तेमाल आना चाहिए। यानी कि अल्टीमेट कसूर फिर पाकिस्तान के आवाम का ही है कि वो वोट देते हुए सोचे समझें, क्योंकि उनकी वोट की ताकत ही इदारों के सरबराहान और अराकीन का तयन करती है और ये आपके वोट की ताकत ही है जो इक्तदार के ऐवानों के अंदर लोगों को पहुंचाती है और वो आपके लिए पॉलिसीज बनाते हैं। सो बेहतर ये है कि वोट देते हुए अपनी दानिश, अपनी सोच का इस्तेमाल जरूर करें और ऐसे लोगों को वोट दें जो आप जैसे सर्कमस्टांसिस के अंदर रहते हैं। मैं तो समझता हूँ कि आज जिस जमहूरियत दावा किया जाता है, जिस जमहूरियत का रोना रोया जाता है, यह असल जमहूरियत है नहीं, क्योंकि पाकिस्तान के आवाम के पास वो राइट्स मौजूद नहीं है जो एक जमहूरी मुल्क के अंदर एक कॉमन मैन को मिलते हैं। वक्त हुआ एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो आईजी सिंध की तकरीरी की बात करेंगे, यह मामला आईनी है या फिर सियासी है, और फिर गुज़िश्ता सालों के पुलिस के फंड्स का ऑडिट भी करवाया जा रहा है, मामला क्या है यह आपको बताएंगे। वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ
वेलकम बैक नाज़रीन। बात हो रही थी आईजी सिंध की। आईजी सिंध की तकरीर से मुतल्लिक काफी ज्यादा मामला उछाला जा रहा है, मामला गंभीर होता जा रहा है। ये मामला सियासी है, ये मामला आईनी है। आखिर मामला है क्या, हुकूमती मौकफ क्या है, वफाकी हुकूमत इस हवाले से क्या कहती है, ये जानते हैं अपने रिपोर्टर नदीम शहजाद से। जी नदीम शहजाद, सिंध में आईजी की तकरीर और उनकी हालिया तकरीर काफी मुतनाजा होती चली जा रही है, मामला क्या है? जी, आईजी सिंध डॉक्टर कलीम इमाम के मुतालिक वजीर आला सिंध सिंध हुकूमत ने जो बाकायदा तौर पर असम्बली के अंदर एक इजलास के अंदर बात तय की पाया कि इन्हें फौरी तौर पर हटाया जाए। इस हवाले से उनके जो खदशात से तहफुजात से आईजी सिंध डॉक्टर कलीम इमाम पर, इस हवाले से उन्होंने इन्हें मुकम्मल तौर पर कि हमारे वजरा जो है उनके तहफुजात है, जिस हवाले से इन पर अदम एतमाद है, ये अपने जो है सहसा यहाँ पर जितना वर्किंग के हवाले से एतमाद नहीं रहा इन पर, ये वो तमाम तर बातें थी जो वजीर सिंध और सिंध की काबीना की जानब से इन पर इल्जाम लगाए गए। लेकिन इस हवाले से देखा जाए तो आईजी सिंध ने अपनी कारकर्दगी रिपोर्ट में भी सामने रख दी है और इन्होंने का कहना यह था कि इन्होंने पूरे सिंध के अंदर बिला इम्तियाज जो कार्रवाइयां की थी, जिनमें सियासी असर रसूख को बिल्कुल बर्दाश्त ना करते हुए, जिसमें इम्तियाज शेख के हवाले से बात आई जो कि वजीर तवानाई है, और इसमें वजीर इतलात जो है सईद गनी जो कि इस वक्त अहम सीनियर रहनुमाए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, उनके उनके भाई के हवाले से फरहान गनी के हवाले से केसेस थे वो सामने थे कि ये पुष्ट पनाई करते हैं ऐसे लोगों की। अच्छा, ये तो आईजी की जानिब से जो है वो इल्जाम आ गए, अदालत की जानिब से भी परवेज अमाम को कोई रिलीफ मिला है, वो मामला क्या है? क्या वो खुद अदालत के अंदर गए थे या कोई और शख्स अदालत के साथ रابطे में था? जी, अदालत के अंदर यहाँ पर समाजी रहनुमा जो है नासिर जबरान, उन्होंने एक दरख्वास्त दायर की थी कि जिसमें आईजी सिंध की जो हटाने का इनके जो आर्डर है या इन पर जो तरीकेकार अपनाया गया है वो पुलिस एक्ट 2020 के बिल्कुल आईनी तरीकेकार के खिलाफ है। इस पर जो समाअत हुई, इस पर फौरी तौर पर समाअत के लिए दरख्वास्त कबूल कर ली गई थी और चार सफात पर मुश्तमिल एक फैसला सुनाया गया जिसमें आईजी सिंध को ना हटाने का इस वक्त फैसला किया गया है कि इन्हें फिर वक्त ना हटाया जाए और तमाम जो मुतलका अफसरान है उन्हें नोटिस जारी कर दिए गए। अच्छा नदीम शहजाद, गुज़श्ता साल के पुलिस फ्रंट के ऑडिट के भी अहकाम जारी कर दिए गए हैं, क्या आप नहीं समझते कि इस मामले को जातियात की जानिब ले जाया जा रहा है? जी, इस हवाले से दोनों साइड से अब अगर देखा जाए तो एक रस्सा कशी का मंजर जरूर सामने आ रहा है, जिसमें अब सिंध हुकूमत की जानब से भी ये बात कही गई कि और वज़रा ने भी इल्जाम लगाया कि डॉक्टर रिजवान के हवाले से जो चाहते कि वो पेट्रोल बेचते थे सिंध के अंदर भी, वो एक रिपोर्ट जरूर शाये की गई थी जिस पर सिंध के अंदर ये सामने आई थी कि उनके ऊपर इल्जाम आयद किया गया था कि पुलिस की गाड़ियों के पेट्रोल बेचते रहे यहाँ भी शिकारपुर में भी, ये वो तमाम तरह इल्जाम इनकी जानब से, लेकिन दूसरी जानब आएगी सिंध की जानब से। अरे खैर नदीम शहजाद, ये जो मुहाफजों का मामला है, ये डाके तो उनके डलते ही रहते हैं, ना सिर्फ सिंध के अंदर बल्कि पंजाब और दीगर सूबों के अंदर भी पेट्रोल चोरी और पुलिस के हवाले से बहुत सारी कहानियां मंजरेआम के ऊपर हैं। और सुना है कि दफातर की तजीनों और आयश के हवाले से भी इंक्वायरी की जा रही है, और आज साबिक आईजी की एसोसिएशन का भी कोई इजलास हुआ है, उन्होंने मौजूदा आईजी को सपोर्ट करने की बात की है, वो मामला क्या है? जी, इस हवाले से जितने भी इनके अब सिंध हुकूमत के दायरे अख्तियार के अंदर जो जो ऑडिट के मामला आ रहे हैं पुलिस के मुतालिक और अफसरान के मुतालिक, उन पर जरूर अमली तौर पर एक्शन करते हुए नजर आ रही है। इसके साथ ही इस वक्त देखा जाए तो एसोसिएशन ऑफ फार्मर इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस के जो सीनियर सबका आईजीज हैं उनका एक फॉरम है, उस एसोसिएशन के तहत उन्होंने एक इलामिया जारी किया जिसके तहत उनका कहना यह था कि सिंध के अंदर और पाकिस्तान भर के अंदर आईजीज के साथ इन्हें गैर आईनी तरीके से हटा दिया जाता है जिससे इदारों का मॉरल डाउन होता है, इससे एक अदम। बहुत बहुत शुक्रिया नदीम शहजाद, आपका एक रस्साकशी का मंजर है। आखिर आईजी तैनात करना डोमेन किसकी है, किसकी ये जिम्मेदारी है कि आईजी को तैनात किया जाए? अगर हालात हाजरा को देखा जाए, अगर ग्राउंड रियलिटीज को देखा जाए, तो मुझे यह महसूस होता है कि शायद यह सूबे की जिम्मेदारी होनी चाहिए कि सूबा किसको अपने पुलिस का सरबराह या अपनी लॉ एंड एनफोर्सिंग एजेंसी का सरबराह मुकर्रर करता है। लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान इस हवाले से क्या कहता है कि क्या कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान के तहत यह वफाकी हुकूमत की डोमेन है, क्या सूबाई हुकूमतें कोई तीन नामों का पैनल दिया करती हैं और फिर वफाकी हुकूमत उसमें से कोई एक नाम चॉइस करती है, यह जान लेते हैं फातिमा रिजवी से। जी फातिमा,
प्रोविंशियल जो गवर्नमेंट होती है, प्रोविंस अपने ऑटोनॉमस, हमने उनको कहा हुआ है, ऑटो बॉडी है, वो अपने रूल्स एंड रेगुलेशंस खुद बना सकती है, अपने आईजीज वगैरह को खुद जो है वो चूज कर सकती है, उसमें वफाक को आपको पूछने की जरूरत नहीं पड़ती। हाँ, वफाक के अपना अगर आईजी चूज करना हो तो उसमें वो जरूर अपने बारे में बता सकते हैं, लेकिन जो ये कॉन्स्टिट्यूशन की कौन सी शिक है, कौन सी शिक कहती है? क्योंकि अभी तक जो प्रैक्टिस चल रही है वो प्रैक्टिस ये है कि सूबा जो है वो 3 आईजीज के नाम का एक पैनल देता है वफाक को, और वफाक उसमें से किसी एक अफसर को चुन लेता है। कानून कॉन्स्टिट्यूशन क्या कहता है? देखिए, कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जो है ना कहा गया कि प्रोविंसेस को हम ऑटोनॉमस बॉडी करार देते हैं। इसका क्या मतलब है? दे आर रिस्पॉन्सिबल, हाँ, खुद मुख्तार है, वो अपनी चीजों को खुद मैनेज कर सकते हैं। अब कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर कोई लिस्ट नहीं दी गई है कि अगर उसके वहां पे कोई गवर्नमेंट का ऑफिसर होगा तो उसको कौन चूज करेगा, आईजी को कौन चूज करेगा, बाकी चीजों को कौन चूज करेगा। हाँ, जो जिस तरह से हम जानते हैं वो ये है कि अगर आपने चीफ जस्टिस वहां का, आपने पंजाब का चूज करना है या सिंध का चूज करना है, उसके लिए आपको थोड़ा सा, आप कह लें कि जो गवर्नर होता है उस प्रोविंस का, वो हेल्प आउट करता है। लेकिन आईजी पुलिस रूल्स भी हैं, पुलिस रूल्स के मुताबिक भी जो सीनियोरिटी की बेस पर आता है, जो मेरिट के ऊपर आता है, उसी को सिलेक्ट किया जाता है। आईजीज की जो साबिक आईजीज की तंजीम है उसका भी ये कहना है कि 3 साल से पहले किसी अफसर को तब्दील करना कवायद की खिलाफ वर्जी है, जबकि जो प्रैक्टिस चल रही है माजी करीब के अंदर, पंजाब के अंदर भी और दीगर सूबों के अंदर भी, वो प्रैक्टिस यही रही है कि सूबा 3 नामों का एक पैनल वफाक को देता है और उसमें से एक आईजी को सिलेक्ट करके तैनात कर दिया जाता है। लेकिन अगर ग्राउंड को देखा जाए, अगर यह देखा जाए कि जब जुर्म होता है तो जिम्मेदारी सूबाई हुकूमतों के ऊपर डाल दी जाती है, तो फिर यह डोमेन, यह इख्तियार भी सूबाई हुकूमतों का होना चाहिए कि वो अपनी लॉ एनफोर्सिंग एजेंसी के सरबराह का तकर्र कर सकें। अगले जुर्म की तरफ आपको लिए चले, अगला जुर्म जिसके आप भी शिकार हैं, मैं भी शिकार हूं और वजीर आजम भी शिकार है। वजीर आजम जो लाखों रुपए तनख्वाह लेते हैं, आज ये कहते हुए नजर आए कि मेरा भी अपनी तनख्वाह में गुजारा नहीं होता। फिर गुजारा कैसे होता है वजीर आजम साहब? जरा सोचिए उन लोगों के बारे में जिनकी तनख्वाह आपने कम से कम 17,000-16,000 रुपए मुकर्रर की है, उनका गुजारा कैसे होता होगा जब उनको हजारों रुपए की यूटिलिटी बिल्स आते होंगे, उनके बच्चों ने स्कूल पढ़ने जाना होता होगा, जब उन्होंने अपने बच्चों को खिलाने के लिए आटा खरीदना होगा जो आजकल नायाब हो चुका है, उनकी हालत क्या होती होगी? हमारे साथ हमारे रिपोर्टर उमर बाबर आज स्टूडियोज के अंदर मौजूद है और गरीब आवाम की हालत जार आपको बयान करेंगे कि इस वक्त गरीब आदमी क्या कर रहा है, एक मिडिल क्लास का आदमी क्या सोच रहा है और अमीर आदमी की सेहत के ऊपर आटे के और चीनी के महंगे होने से कोई फर्क पड़ा है या नहीं पड़ा। जी उमर जी, राय साहब, अगर हम महंगाई की बात करते हैं तो इसमें गरीब या फिर हम आम आदमी की बात करते हैं तो इस वक्त तमाम जो आवाम है या अफराद हैं वो पिस रहे हैं। उसकी सबसे बुनियादी और बड़ी वजह ये है कि इस वक्त आटे का जो बहरान पैदा हो गया है और इसकी इस पर बकायदा तौर पर हुकूमत जो है, जैसे कि अभी एक फैसला भी किया गया है कि 3 लाख टन गंदम जो है वो इम्पोर्ट भी की जाएगी और इसी सिलसिले में यहाँ रुकिए, गरीब आवाम के लिए, पाकिस्तान के लोगों के लिए ये फैसला कर लिया गया कि 3 लाख टन गंदम बाहर से मंगवा ली जाए, इम्पोर्ट कर ली जाए, लेकिन वो गंदम जो गुज़िश्ता 2 माह पहले इन्होंने एक्सपोर्ट की है, वो गंदम किस रेट के ऊपर गई, किसने एक्सपोर्ट की, कितनी एक्सपोर्ट करनी थी और कितने लाख टन जायद एक्सपोर्ट कर दी गई, ये एक मेगा स्कैंडल है। कौन है इसके पीछे? और ये स्कैंडल सिर्फ इस दौरे हुकूमत के अंदर नहीं, माजी की हुकूमतों के अंदर भी मंजरे आम के ऊपर आता रहा। मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी, तब भी गरीब आदमी के साथ सलूक ऐसा ही होता रहा और आज एक मरतबा फिर इंसाफ की दावेदार हुकूमत गरीब आवाम के साथ वही सलूक कर रही है। वो हुकूमत जब अपोजिशन के अंदर थी तो ये नारे लगाया करती थी कि शेर आटा खा गया, आज आटा कौन खा गया? उमर बाबर, कितनी गंदम इन्होंने एक्सपोर्ट की है, कितनी इंपोर्ट की है, किस रेट के ऊपर और कितना कितना चूना लगा पाकिस्तान के अवाम को? कुछ आंखें खोलिए इस गरीब अवाम की, इनको बताइए कि इनके साथ हो क्या रहा है जुल्म। जी राय साहब, अगर हम बात करते हैं गंदम की तो गंदम जो है वो एक्सपोर्ट की सूरत में अफगानिस्तान को बेची गई थी और दूसरी तरफ सबसे जो बड़ी शॉकिंग बात है वो ये है कि अभी जो फैसला किया गया है कि गंदम बाहर से मंगवाई जाएगी 3 लाख टन, और मेरे ख्याल में उसका भी कोई फायदा नहीं होगा क्योंकि मार्च तक उस गंदम ने पाकिस्तान में पहुंचना है और मार्च तक जो है वो सिंध से गंदम की फसल की कटाई जो है वो शुरू हो जाती है। जी बिल्कुल, सिंध से जब गंदम की कटाई की फसल कटनी शुरू हो जाएगी तो गंदम की जो अवेलेबिलिटी है वो जारी
वाली बात है कि वहां पर हो जाएगी, तो इस सिलसिले में सिर्फ एक लॉलीपॉप दिया गया जो कि पैसे जाया करने वाली बात है। लेकिन सबसे बुनियादी सवाल जो कि मैं इख्तसार के साथ आपको बताता चलूं कि क्यों गंदम का बहरान इस वक्त पैदा हुआ है, इसमें तीन बुनियादी चीजें हैं राय साहब। एक सबसे बुनियादी चीज ये है कि नैब की तहकीकात की वजह से सिंध ने इस साल गंदम जो है वो खरीदारी उसकी नहीं की, तो सबसे पहले बहरान जो था वो सिंध से उठना शुरू हुआ। लेकिन यहां पर उनका कहना ये है सिंध हुकूमत का कि मामला नैब का नहीं था, वफाक ने हमारे पैसे नहीं दिए, हमें पैसे मिलते तो हमने गंदम खरीदी थी। ये एक पॉइंट ऑफ व्यू है सिंध गवर्नमेंट का। बाकी आगे आप बात कीजिए जी। दूसरी जानिब ये बात की जा रही है कि बलूचिस्तान जो है, बलूचिस्तान में भी इसके जखायर मौजूद नहीं थे, जबकि सूबा केपीके है उसमें भी जो है अभी खैर सुगाली जो उसके तहत पंजाब जो है उसको रोजाना की बुनियाद पर 5000 टन गंदम जो है वो पंजाब से जारी की जाएगी। और दूसरी तरफ अगर हम पैदावार की बात करते हैं तो इस साल जो पैदावार के फिगर्स थे 2018-19 में 2,47,00,000 टन गंदम जो है वो इस साल पैदावार हुई है पाकिस्तान में, जबकि 2,00,000 टन गंदम जो है वो महाना हमारी जरूरत है पूरे मुल्क की। और इसी तरह अगर हम बात करते हैं कि जो तखमीना लगाया गया था 2,69,00,000 टन लगाया गया था, यानी कि जो पैदावार हुई थी वो बिल्कुल ठीक थी और उस हवाले से जो जरूरत थी पूरी हो सकती थी, लेकिन यहां पर जो पॉलिसी बनाई गई थी उसकी वजह से आज ये सारा बहरान नजर आ रहा है। 40,000 कौन अफलातून है जो इस किस्म की पॉलिसीज बनाता है कि आप अपनी जरूरत की गंदम को एक्सपोर्ट कर दें और बाद में आप इंपोर्ट कर लें? यह कौन अरस्तो है, यह कौन फिलोसोफर बैठा हुआ है हुकूमती ऐवानों के अंदर जिसको यह समझ बूझ नहीं है कि आपकी अपनी जरूरत की जो चीज है वो आप एक्सपोर्ट कर देते हैं और उसके बाद दोबारा महंगे दामों डॉलर्स की सूरत के अंदर इंपोर्ट करते हैं? करंट खसारा कहां पर पहुंच जाएगा अगर ये गंदम इंपोर्ट कर ली जाती है? अगर चाहिए ड्यूटी फ्री होगी लेकिन इसका खसारा कौन बर्दाश्त करेगा? ये पॉलिसी मेकर कौन है? खुदारा उसका नाम बताइए। मैं उस शख्स के हाथ चूमना चाहता हूं और पाकिस्तान के अवाम को बताना चाहता हूं कि आपके मौशी कत्ल का जिम्मेदार ये वो अफलातून है, इसके हाथ चूमिए, यह जो चाहे आप इसके साथ सलूक कीजिए। अजय राय साहब यहां पर एक बड़ी ही अहम बात यह भी है कि ये जो मामला है हर साल ही हमें देखने में मिलता है। अगर हम पॉलिसी की बात करते हैं ये कोई नया नहीं, अगर ये जो इस वक्त मौजूदा हुकूमत है ये कहे कि ये बहरान अभी आया है तो इस बात का अंदाजा आप इस बात से भी लगा सकते हैं कि 2017-18 में और इसी तरह 2016-17 में भी हमने गंदम इम्पोर्ट की है, लेकिन सबसे ज्यादा जो हमें नुकसान पहुंचता है वो ये है कि गंदम की स्मगलिंग होती है। सिर्फ चमन बॉर्डर से रोजाना की बुनियाद पर 40,000 टन गंदम स्मगल की जाती है अफगानिस्तान में, जिसका बकायदा तौर पर वजीर आजम को बताया भी गया कि यहां से गंदम जो है वो स्मगल की जाती है और इसका नोटिस भी लिया गया। वजीर आजम ने कहा होगा कि पहले मैं ऑपोजिशन के साथ निपट लूं, इनके पेटों में से पैसे निकलवा लूं। और फिर होता यह है कि फवाद हसन फवाद जो वजीर आजम साबिक का प्रिंसिपल सेक्रेटरी था जिसके ऊपर यह इल्जाम था कि शहबाज शरीफ का सहूलतकार रहा, यह साद रफी का सहूलतकार रहा, यह तमाम तर मुस्लिम लीग नून के अरकान कौमी असेंबली को फैसिलिटेट करता रहा, उनके साथ चीनी के जुर्म रहा, कौमी खजाने को नुकसान पहुंचाता रहा। आज लाहौर हाईकोर्ट ने उनकी भी जमानत ले ली। पेशावर के अंदर क्या सूरत हाल है? पेशावर के अंदर लोग आज सिसक रहे हैं, रोटी 17 से 20 रुपए तक बिक रही है और आटे की कीमत 74 रुपए से लेकर 80 रुपए तक है। हमारे साथ हमारे पेशावर से रिपोर्टर नवाब शेर मौजूद हैं, उनसे जान लेते हैं कि पेशावर के अवाम क्या खा रहे हैं। जी नवाब शेर। जी बिल्कुल, तब्दीली सरकार ने तो तब्दीली के दावे बहुत किए थे लेकिन अब खैबर पख्तूनख्वा के आवाम जो है वो आटे को तरस रहे हैं और आटा जो है वो बिल्कुल नायाब होता जा रहा है। खैबर पख्तूनख्वा और पेशावर समेत जितने भी खैबर पख्तूनख्वा के दीगर अजला है वहां पर आटे का बहरान पाया जा रहा है। हुकूमत तब्दीली सरकार दावे कर रही है कि आटे के बहरान पर काबू पाने के लिए इकदाम कर रहे हैं लेकिन इकदाम जो है वो ना होने के बराबर है और आटे का जो बहरान है वो मजीद शिद्दत इख्तियार करता जा रहा है। 34 रुपए फी किलोग्राम आटे का जो कीमत है वो अब तकरीबन 70 रुपए फी किलोग्राम तक पहुंच चुका है और गरीब आवाम की वो दस्तरस से भी निकल चुकी है। एक तो वो महंगाई बहुत है और दूसरा जो आटा है वो नायाब से नायाब होता जा रहा है। नवाब शेर, ये तो फयूज़ और बरकात हैं, ये तो तबरकात हैं तब्दीली सरकार के, लेकिन ये बताइए कि पेशावर के अंदर, खैबर पख्तूनख्वा के अंदर अपनी गंदम भी पैदा होती है, दूसरे सूबों से वो गंदम मंगवाते भी हैं, लेकिन फिर ये शॉर्टेज क्यों पैदा हुई? क्या हमारे रिपोर्टर उमर बाबर ने जैसे ये बताया कि अफगानिस्तान स्मगल हो रही है तो क्या अफगानिस्तान स्मगलिंग रोकने के लिए तहरीक इंसाफ के पास, उनकी हुकूमत के पास कोई मैकेनिज्म मौजूद नहीं है? फिर ये क्यों कर रोका नहीं जा रहा इस स्मगलिंग को?
जी बिल्कुल, आपने बिल्कुल ठीक कहा है कि खैबर पख्तूनख्वा से बहुत सारा जो आटा है वो तोरखम बॉर्डर से अफगानिस्तान स्मगलिंग किया जाता है। इस सिलसिले में पिशावर की जो जिले इंतजामिया है उन्होंने एक दो हफ्ते पहले दफा 144 भी नाफिज किया था और उसमें ये बताया गया था कि आटा जो अफगान स्मगलिंग की जाएगी उनकी रोकथाम के लिए मुनासिब इकदाम किए जाएंगे, लेकिन इन तमाम तर दावों और वादों के बावजूद भी जो आटा है वो अफगानिस्तान स्मगलिंग किया जा रहा है, जिसकी वजह से भी ये जो बहरान है यहाँ पर पैदा हो गई है, क्योंकि अफगानिस्तान और हम के बॉर्डर बहुत ज्यादा आटा जो है वो अफगानिस्तान स्मगलिंग किया जाता है और खासकर जो पंजाब से भी जो आटा आता है तो वो भी अफगानिस्तान स्मगलिंग किया जाता है। तब्दीली सरकार जो है वो तो बहुत ज्यादा दावे। अब गरीब आवाम का क्या हाल है, वो किस तरह खाना खा रहे हैं? लोग अगर 17 से 20 रुपए की रोटी खरीदेंगे तो एक शख्स दो रोटियां भी कम अज कम खाए तो किस तरह गुजारा होगा खानदान का? वो लोग जो चंद हजार रुपए तनख्वाह लेते हैं, घरों के अंदर काम करते हैं, उन लोगों का गुजारा कैसे हो रहा है? क्या खान साहब का नाम जपने के साथ भूख मिट जाती है? क्या वजीर आजम जिंदाबाद कहने के साथ उनको भूख नहीं लगती? उनके बच्चे भूख के साथ सो जाते हैं सुकून के साथ अगर इमरान खान ख्वाब में आकर उनको तसल्ली दें तो? पेशावर के अवाम जो है वो आजकल भूखे ही ज्यादातर सो रहे हैं, क्योंकि एक तो जैसे कि मैंने बता दिया, एक तो महंगाई बहुत कर दी है और आटा भी बहुत ज्यादा महंगा, और दूसरी बात यह है कि आटा नायाब भी हो गया है, जबकि इसके साथ साथ जो खैबर पख्तूनख्वा के नामवाई एसोसिएशन है आटे की कीमतों में इजाफे और गैस की कीमतों में इजाफे के खिलाफ आज उसका दूसरा दिन है कि उन लोगों का। बहुत बहुत शुक्रिया नवाब शेर आपका। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हा ये कहते थे कि अगर दजला के किनारे एक कुत्ता भी भूखा मर गया तो उसका जिम्मेदार उमर कहलाएगा। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हा वो शख्सियत है जो रियासत मदीना की जिन्होंने दाग बेल डाली, जिन्होंने फलाही का कॉन्सेप्ट दिया, जिन्होंने इंसानियत को बताया कि फलाह इंसानियत क्या होती है। आज आप उस रियासत का मॉडल बनाने जा रहे थे लेकिन हकीकत हाल यह है कि लोगों को पेट भरने के लिए आटा भी मुयसर नहीं है। इसका जिम्मेदार कौन है? हु इज द कल्प्रिट? अगर मैं वजीर आजम आपका नाम लूं तो शायद आपको यह बुरा लगे कि आटे की स्मगलिंग के रिस्पॉन्सिबल आप हैं, क्योंकि आप ये स्मगलिंग रोक नहीं पाए, आप जानते बूझते हुए पाकिस्तान के अंदर आटे के बहरान के ऊपर काबू नहीं पा सके। आपने स्मगलरों के लिए नकेल नहीं तैयार की जो इन लोगों को रोक सकती और ये आटा बैरून मुल्क ना जाता। लोगों ने इन आटे को स्मगल करके लाखों रुपए करोड़ों रुपए कमाए हैं लेकिन पाकिस्तान के गरीब अवाम आज भूख से बिलकते हुए नजर आते हैं। फैसला आप खुद कीजिए वजीर आजम के कल्प्रिट कौन है, इस भूख का, इस प्यास का, इस अफलास का, लोगों के भूखे सोने का, बच्चों के लकने का जिम्मेदार कौन है? अपने गिरेबान में भी झांकिए वजीर आजम, कहीं जिम्मेदार आप तो नहीं है। प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ चाहता है, अपने मेजबान राय स्टैंड को इजाजत दीजिए और अपना बहुत सा ख्याल रखिए क्योंकि आप ही तो हैं पाकिस्तान।